देखो, जब एक ब्लॉगर ने छावा आदिवासी को अपनी गाड़ी में बैठाया, वह गाड़ी के स्टीयरिंग को पकड़कर ऐसे घुमाने लगा जैसे कोई खिलौना मिल गया हो। लेकिन तभी गलती से छावा आदिवासी का हाथ गाड़ी के हॉर्न पर पड़ गया और हॉर्न जोर से बजने लगा। अचानक इतनी तेज आवाज सुनकर छावा आदिवासी बुरी तरह से डर गया। जब एक बंदे ने छावा आदिवासी को एक टॉकिंग कैक्टस नाम का खिलौना दिया तो छावा आदिवासी उसे बड़े ध्यान से देखने लगा। छावा आदिवासी ने जैसे ही अपनी भाषा में कुछ कहा, उस खिलौने ने भी वही बात तुरंत दोहरा दी। ये देखकर छावा आदिवासी पहले तो बहुत डर गया और खिलौने को जमीन पर फेंक दिया।